नमस्कार, आज हम बनाएंगे पालक, पोहा और पत्ता गोभी और गाजर से कटलेट, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। इसके लिए हमें सबसे पहले यहाँ पर चाहिए कटी हुई हरी मिर्च, कटी हुई पत्ता गोभी, घिसी हुई गाजर, कटी हुई पालक, चाट मसाला, नमक, नींबू का रस, कटा हुआ प्याज, उबली हुई आलू, बेसन और धुला हुआ पोहा। सबसे पहले एक बाउल लेंगे, बाउल में डालेंगे आलूओं को। आलू हमारी यहाँ पर एकदम ठंडी हो चुकी है। डालेंगे इसी में कटा हुआ प्याज, डाल देंगे इसी में कटी हुई पालक, कटा हुआ पत्ता गोभी इसमें डालेंगे, घिसी हुई गाजर भी इसी में डाल देंगे। इसी में हम डालेंगे पोहा, जो हमने यहाँ पर धुलकर पहले से रख लिया हुआ था। डाल देंगे इसी में बेसन, डालेंगे इसमें नमक और अब डालेंगे चाट मसाला और डाल देंगे यहाँ पे नींबू का रस। डाल देंगे इसी में कटी हुई हरी मिर्च। अगर आप और तीखा पसंद करते हैं इसमें लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। और थोड़ा सा इसी में गरम मसाला भी डाल देंगे। इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आलूओं को भी मैश कर लेंगे। ये देखिए डो हमारे इस तरह से बनकर तैयार हो चुका है। थोड़ा सा इसमें तेल लगा देंगे और तेल लगा के इस तरह से इसको रख देंगे। अब हाथ में थोड़ा सा तेल लगाएंगे और थोड़ा सा डोले की गोल गोल करते हुए अपनी पसंद के अनुसार आप लंबा या चौकोर जो भी कटलेट का आकार देना चाहते हो आप दे लें अपनी पसंद के अनुसार। यहाँ पर हमने लंबे बनाए हैं। ये देखिए इस तरह से हमने यहाँ पर कटलेट बना लिया हुआ है। कटलेट हमारे यहाँ पर बनकर तैयार है। और अब पैन लेंगे, पैन में डालेंगे तेल। आप चाहे तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। अब इसमें सभी कटलेट को हम डाल देंगे। आप जब भी इन्हें डीप फ्राई करें तो गैस की फ्लेम को हमेशा स्लो रखें। एक तरफ से कटलेट हमारे पक चुके हैं, इनको हम पलट देंगे सभी को। कटलेट हमारे दोनों तरफ से पक चुके हैं। अब हम इनको निकाल लेंगे। ये देखिए सभी कटलेट को हमने यहाँ पर निकाल लिया हुआ है।
और अब यहाँ पर बनकर तैयार है कटलेट। दोस्तों अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद है तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।